अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इतवार को हम इसलिए घूमने नहीं जा सके क्योंकि बारिश हो गई थी। बारिश में हम बड़ी गाड़ी निकाल नहीं सकते उस पर, क्योंकि जल्दी जंग पकड़ जाता है। तो आज मौसम अच्छा है, बारिश तो नहीं हो रही, मतलब बादल बादल हुए हैं। तो आज कहीं घूमने का प्रोग्राम बनाते हैं। तो अभी हम नहाने जा रहे हैं, तो नहा के बाहर आते हैं, फिर आपको पूछते हैं कैसे लग रहे हैं। चलें गाइस। तो फाइनली हम तैयार होके आ चुके हैं नहा धो के। ये देखें, हमने ये शर्ट पहनी है और नीचे ब्लैक पैंट पहनी हुई है, ये देखें। तो कमेंट में बताएं मैं कैसा लग रहा हूँ। तो अभी चलते हैं कहीं घूमने के लिए, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। उससे ये होगा कि हर नई वीडियो आने वाली सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। चलें गाइस, हम अभी जाने लगे हैं बाहर घूमने के लिए। चलिए बाहर रश का जायज़ा लेते हैं, कितने लोग निकले हुए हैं इस टाइम बाहर, क्योंकि अभी और 11:30। चलिए चलते हैं, अपने एक और दोस्त को लेते हैं, फिर उनके साथ मिल के चलते हैं कहीं घूमने। चलें। अभी अभी मिलते हैं आपको आगे अगर अच्छी जगह। देखिए गाइस, 14 अगस्त की खुशी में यहाँ पे डांस हो रहा है। अभी बंद कर दिया, अभी आगे जा रहे सीढ़ियों की तरफ, वहाँ पे तमाम डांस देखने को मिलेगा। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। चलिए। चौदह अगस्त का मतलब देखिए, साइड पे छोटी सी पार्क बनी है, यहाँ पे लोग अपने फैमिली के साथ आते हैं शाम के टाइम। आप भी आए फैमिली के साथ, बहुत अच्छी पार्क है। आप हरियाली यहाँ पे देख सकते हैं कितनी प्यारी है। अभी तो यहाँ पे रश नहीं है क्योंकि सारे लोग, वरना यहाँ पे इस टाइम रश होता है। आपने देखा होगा पिछली जो पुरानी वीडियो में। अभी चलते हैं स्टेशन पे। ये देखिए यहाँ पे वीडियो तस्वीरें बनी हैं, ये तस्वीरें वीडियो बनती है यहाँ पे, और पीछे सड़क चल रही है, आप देख सकते हैं। और ये आप हरियाली देखें, इधर देखें वीडियो बन रही है। फाइनली हम पहुंच चुके हैं स्टेशन पे। स्टेशन दिखाएं, ये स्टेशन आ गए हम लोग। अभी अंदर चलते हैं, अंदरूनी मंजर दिखाते हैं आपको। आज इतना रश नहीं है क्योंकि 14 अगस्त का दिन है, छुट्टी का दिन। आज स्टेशन हम पहुंच चुके हैं। ये स्टेशन पे हम जा रहे हैं 1 2 3 4 5 6 प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि वहाँ पे कोई गाड़ी आती जाती नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा गाड़ियाँ आती हैं। चलिए अभी अंदर चलते हैं, टिकट ले रहे हैं यहाँ पे प्लेटफॉर्म टिकट। तो ये कुछ स्टेशन की बिल्डिंग के अंदर मंदिर है, ये देखिए। हम पहुँच चुके हैं स्टेशन पे, कराची कैंट। तो यहाँ पे आज इतना रश नहीं है, आपको रश दिखाता हूँ।
यहाँ पे तो कोहली के अलावा कोई नज़र नहीं आ रहा। कौन आता है 14 अगस्त में? लोग हम लोग आते हैं, हम रेल फैन है भाई। आज जो बता इसको, अभी सामने कोई गाड़ी खड़ी है, शायद आई है, इंजन लगेगा इसको। अभी डब्बे के अंदर चलते हैं, फिर उसके अंदरूनी मंजर दिखाते हैं। ये देखिए कोई गाड़ी आई है, मेरे ख्याल से खाली है, खाली हुई है, लगता है अभी अभी आई है। तो देखिए इस गाड़ी का इंजन पीछे से जा रहा है दूसरी जगह, और दूसरा इंजन वहाँ पे खड़ा है। अभी आपको दिखाता हूँ बैक कैमरा करके। हम आ चुके हैं एसी लोवर में, और यहाँ पे देखें 3 बर्थ इस तरफ होती हैं और 3 इस तरफ होती हैं, और बीच में एक टेबल होता है, और ये डस्टबिन है। यहाँ देखते हैं USB पोर्ट लगे हुए हैं, चार्ज भी कर सकते हैं अपना मोबाइल USB पोर्ट के ज़रिए। अगर आपके पास लीड है तो चार्ज हो सकता है, और एक बंदा ऊपर भी लेट सकता है, और ये बीच वाली बंद करके यहाँ पे बैठ भी सकते हैं 2 लोग। अगर सोना हो तो लेट भी सकता है यहाँ पे एक बंदा, और एक बंदा ऊपर। और ये पूरी एक कोच है जो कि अभी अभी आई है, तो एकदम खाली है। और ये कुछ बाहर के मनाजर हैं, ये देखें। अभी कूलिंग शायद ख़त्म हो गई है, शायद कब की आई हुई है गाड़ी। एक गाड़ी और आ रही है जो कि प्लेटफॉर्म पे लगने के लिए। चलिए अब इसको एक्सप्लोर करते हैं। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे ये होगा कि हर नई वीडियो आने वाली आपके पास जल्द से जल्द पहुंचेगी। ये देखें टिकटॉक बनाने का जुनून सवार है इन पे। आगे वाला डब्बा सही ठंडा हो गया, AC बिजनेस में, मतलब AC बिजनेस वाली कोच में। वो दूसरा इंजन जा रहा है वहाँ से। चलिए अभी चलते हैं। ओहो गरमाइश। चलिए अभी चलते हैं दूसरी कोच में। भाई खुलता कैसे? क्या हुआ, कहाँ है? अभी अभी कोई गाड़ी आई है। कौन सी है ये? कौन सी है? 12:30 मेहरान एक्सप्रेस। अभी आगे वाली कोच में आ, इधर वसीम, ये देख इतनी प्यारी है। तो अभी हम आ चुके हैं दूसरी कोच में। देखिए यहाँ पे भी बैठने की जगह है, और यहाँ पे भी 6 बर्थ होते हैं टोटल। ये देखिए 3 इस तरफ ये यहाँ पे अभी लेट गए, 3 इस तरफ, और ये लाइट भी है, चलती है नहीं, ये खराब है जो सामने ही आ रही है क्योंकि अभी बाहर से दिखाते हैं। तो ये देखें ये कुछ कोच के हालात हैं, मतलब अच्छी गाड़ी है ये भी। अभी पूछा नहीं है ये कौन सी है, पूछेंगे बताएंगे फिर आपको। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। इस कोच में कचरे का आलम आप देख सकते हैं, ये देखें कितना कचरा है। ये देखें लोग गाड़ी की सफाई नहीं रखते, आप देख सकते हैं। इसमें खाना भी देते हैं ना, इसमें लंच भी देते हैं पढ़ाई वो तूने लिया। और ये देखें गाड़ी की सफाई रखनी चाहिए, इतनी प्यारी गाड़ी है। चलिए अभी चलते हैं बाहर। ये AC वाला वो है। ओहो बाहर आते ही गर्मी होगी। जी तो घुसे थे। ये है 8 डाउन तेजगाम एक्सप्रेस जो कि आई है। आपने कचरे का आलम देखा होगा वाह यार क्या वीडियो बनी। और ये स्टेशन के हालात देखें आप, खाली पड़ा हुआ है। 1 बजने वाला है, थोड़ा ही टाइम रह गया। चलिए अभी चलते हैं थोड़ा आगे, तब तक के लिए बने रहिए। यहाँ पे कराची स्टैंड पे आके खड़ी हुई है एक और गाड़ी, शायद आ रही है। वो इंजन लग रहा है उस गाड़ी पे, ये 8 डाउन तेजगाम में उल्टी साइड पे लग रहा है, पता नहीं क्यों। अभी ये पता नहीं, एक इंजन उस तरफ लगा हुआ है, एक इंजन इस तरफ लग रहा है, पता नहीं, अजीब इत्तेफाक है। और यहाँ देखें वीडियो बन रही है, मिट्टी के तावीज़ बना कहीं पे आके बैठे हैं।
क्योंकि अभी कोई गाड़ी आई नहीं। जैसे कि गाड़ी आती है तो आपको अपडेट देते हैं। मेरा एक्सप्रेस आपने देखी होगी तो भाई चला है, आगे आ जा भाई। चलिए अभी चलते हैं थोड़ा आगे। स्टेशन आए, यहाँ पे धूप निकल गई, अपने इलाके में छाँव थी। वीडियो बनाई मैं भी जाऊँ खड़ा हूँ बाद में, फिर तू खड़ा नहीं जाती, बहुत लंबी है। तो चलिए अभी थोड़ी जाएगी ये गाड़ी, और ना इंजन लग गया है, निकलेगी। तो जब निकलेगी तब देखेंगे ना। अब बोलो गड्डियां ने सारियां, जेट ने भी है सारी पीछे ला लिया। ये क्या बोलना अली टोपा देने बगल लिया। मतलब वॉशिंग लाइन के लिए जा रही है, आगे कोच में जा। फाइनली पार्क बिजनेस आ रही है। यहाँ 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे लगी हुई है, 2 मेरे अंदाजे से ना 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे लगी हुई है, जहाँ पे हम खड़े हुए। अभी आहिस्ता आहिस्ता आ रही है, आप देख सकते हैं। जैसे ही वो पास आती है तो आपको दिखाते हैं। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ला वो नहीं तो पार्क बिजनेस आ रही है, आप देख सकते हैं। सबर यार, मैं चलाऊंगा यार। आज 1-1.5 घंटा लेट है पार्क बिजनेस, जो कि इसकी टाइमिंग होती है 12 साढ़े 11 बजे। ये अभी पहुंच रही है, आप देख सकते हैं। कम तो नहीं है, जो आज पास आते ही खड़ जाएगा। एक दुबले के लिए जा रही है, आप देख सकते हैं उधर। ये पावर वैन आ गई इंजन के साथ। ये लोवर एसी लग रही है मेरे को। ये बहुत आगे तक जाएगी, पहले नहीं चढ़। तो ये आप देखें, पार्क बिजनेस पहुंच चुकी है। ये ग्रीन लाइन का कोच लगाया हुआ है इसमें। 1-1.5 घंटा लेट है। ये देखिए, इतनी गर्मी में व्लॉगिंग करते हैं, आपको चाहिए चैनल को सब्सक्राइब करना। ये देखिए, पीछे वाली तो चढ़ ये गिर जाएगा, बीच में आया हो। ग्रीन लाइन का दूसरा कोच लगा हुआ है, इकोनॉमी क्लास का। एक पार्क बिजनेस का मतलब और एसी बिजनेस वाला कोच था, और ये इकोनॉमी क्लास का कोच है, आप देख सकते हैं। काफ़ी लंबी ट्रेन होगी। वो आप देखें तो वॉशिंग लाइन में जा रही है, 8 डाउन तेज़गांव। ये फिर शाम को लगेगी 7 अप तेज़गांव। तुम बात कर लो, मेरे को बात बुला दी। इसमें बीच में बहुत पुराने कोच लगे हुए हैं, और कुछ कोच खाली भी हैं। कुछ लोग लगता है लांडी पे उतर गए, ज़्यादातर लोग लांडी वगैरह पे उतर जाते हैं। तो मैंने सोचा इसको कैप्चर कर लूँ।
पार्क बिजनेस पहुंच चुकी है। और वहाँ पे देखिए 8 डाउन तेज़गाम जा रही है वॉशिंग लाइन धुलने के लिए। चलिए अभी हम भी पार्क बिजनेस के बाद अभी कराक्रम आ रही है। बहुत ज़्यादा लेट हो गई है कराक्रम तो, लेकिन आज कोई रश ही नहीं है स्टेशन पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो आप पिछली वीडियो देखी होगी पिछले हफ्ते की, उस पर रश आप खुद ही देख सकते हैं। आप मेरे चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं जहाँ पे इतना रश था। यहाँ पे आ रही है 3 नंबर पे कराक्रम एक्सप्रेस। अभी जैसे पास आती है तो आपको बताते हैं, तब तक के लिए बने रहे। बिजनेस का इंजन उतर चुका है, अभी ये उतर के उस तरफ जाएगा। वो आप जगह देख सकते हैं, उस तरफ लगेगा। अभी तक कराक्रम पहुँची नहीं है 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे। आप देख सकते हैं सारे लोग अपने अपने को लेने आए हैं। हम तो रेल फैन हैं, रेल फैनिंग के लिए आए हैं। आज 14 अगस्त है और ट्रेन वाले बाजे बजा रहे हैं। गाइस ये देखो, ये बाजे बजा रहे हैं तो जो है ना बच्चों वाले काम कर रहे हैं। पाम आगे बच्चे बाजे बजा रहे हैं, बच्चों ने मोहल्ले में सर खाया हुआ बाजे बजा बजा के। 3 पे आएगी। चला ब्रिज के ऊपर से देखते हैं। गाइस अभी हम जाने लगे थे तो एन टाइम पे कराक्रम एक्सप्रेस का इंजन नज़र आ गया, तो मैंने सोचा इसको भी कैप्चर करके ही जाया जाए, ऐसे गिले शिकवे हो जाते हैं। तो 42 डाउन कराक्रम आ रही है। इतनी ज़्यादा लेट हो चुकी है, कम से कम 2-2.5 घंटे लेट है। इसकी टाइमिंग होती है 10-11 बजे की, ये 1:30 बजे पहुंच रही है। आप खुद ही हिसाब लगाएं कितनी लेट। और ये नीचे जो मुसाफिर खड़े हैं ये अपने अपने को लेने आए हैं। टाइम 12 बजे हाँ 10 से 11 बड़ी लेट है यार। ये पार्क बिजनेस के बाद आती थी, वो पहले आ गई ये लेट। हाँ तो इसका इंजन आ रहा है, आप देख सकते हैं। इसको कैप्चर करते हैं फिर चलते हैं यहाँ से, फिर किसी और जगह जाते हैं। पहले खाना खाएंगे, खाने में क्या बिरयानी होगी, बिरयानी खा के फिर चलते हैं काज़े आज़म मज़ार, फिर वहाँ की भी थोड़ी वीडियो बनाते हैं। वो जा रही है, वो वॉशिंग लाइन जा रही है, वो जो यार हाँ तेज़गाम, वो सफाई होने। हाँ वो शाम को लगेगी। इसके इंजन का नंबर है 8205। कौन सा वाला है ये नहीं, साइड से देखना पड़ेगा। ये 42 डाउन आ चुकी है, ये देखें। देखिए 30 लोकोमोटिव लीड कर रहा है 42 डाउन कराक्रम एक्सप्रेस को, जो कि अभी पहुंच चुकी है। ये देखिए और ब्रिज के ऊपर तो फिर भी हवा लग रही है। आप देख सकते हैं। हम भी जाएंगे, ये देखिए जा रहे हैं। 20 होते हैं, किसी में 21 होते हैं, किसी में 22 भी होते हैं। हाँ इसको कैप्चर करते करते 1-1.5 मिनट हो गया है। काफ़ी लंबी ट्रेन है। अच्छा शाहरुख खान की तरह कूद जा तू इसके ऊपर और भागता हुआ जा। पहले मुंह से मावा तो निकाल, जब मैं मुँह छिपाया था कि तो फाइनली
पीछे से कोचेस ख़त्म हो गई है, आपको जूम करके देख रहा होगा। और देखिए लास्ट कोच है पीछे की, पूरी प्लेटफॉर्म पे आ चुकी है और बिल्कुल स्लो होती है। चलिए 42 डाउन आ गई है, चलिए चले। फूल लेके आइए, मैंने बोलो बड़े मेरा इस्तकबाल वास्ते, इस्तकबाल के लिए वो देखें, वो आंटी फूल लेके जा रही है, लगता है कोई ख़ास मेहमान आया है। देखते हैं। ये कराची कैंट की पुरानी मेन बिल्डिंग, जो कि आप वापसी जाते हुए अंदर से आपको दिखाएंगे। अगर वीडियो बनाने दी, छोटी बिल्डिंग की वीडियो बना रहे थे, वहाँ से मना कर दिया, यहाँ बनाना मना है। तो मैंने बोला ये क्यों मना कर दिया। ये देखें लोग अपनों को लेने आए। कई लोग खुश होते हैं आते हुए, कई लोग उदास होते हैं अपनों को छोड़ के आते हुए। चलो अभी चलते हैं, जा रहे हैं वापसी। आप देख सकते हैं 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे रश बढ़ी है, यहाँ पे फिर भी रश है। वहाँ पे हाँ पर्ची है, मुझे टिकट ली थी, प्लेटफॉर्म टिकट। अभी हम जा रहे हैं CVO, क्योंकि काज़ी आज़म मज़ार का प्रोग्राम कैंसिल हो गया, क्योंकि वहाँ पे आज रश बहुत होगा। गाड़ी आ रही है। हाँ कहाँ जाना है भाई? चलिए अभी चलते हैं, मेन बिल्डिंग से बाहर आ गए, क्रॉस करते हैं। तो यहीं पे व्लॉग का एंड करते हैं। फिर अगला पार्ट देखने के लिए, जो अगला पार्ट होगा वो होगा CVO का। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। अगला पार्ट होगा होटल का। यार मैं तो बोल रहा रोटी CVO का ना, क्या बोलता बिरयानी। चलो यहीं पे ही बाय बाय करते हैं, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। फिर नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे हम CVO पे। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।